कहाँ लिए जूता? हमरा ना सिखाइए, सदियों से चलते आ रहा है कि मरवा पर से जूता साली ही चुराती है। लाइए चुपचाप जूता। तो ये भी पता होगा कि जूता चुराई के बदले में कुछ दिया भी जाता है। हाँ तो हमारे दोस्त सबका ले लीजिए। बेटा तू नाचती हुई लड़की को तो खूब लाइक करता है, लेकिन आज देखती हूँ मेरे लिए तू कितने लाइक सब्सक्राइब करता है, और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय मां सरस्वती लिख। जीजा जी मतलब कि हमारे दोस्त सबको रख लीजिए जूता के बदले। नहीं चाहिए ऐसा सुंदर हमको। हो नील भैया हो, इतना आपको बेइज्जती कर दी हो। खाली हमरे बेइज्जती थोड़ी ना हुआ है, साथ में तुम लोगों का भी बेइज्जती हुआ है। अच्छा ठीक है, बोलिए कितना रुपया चाहिए? जितना आपका मन। ये लीजिए 10 रुपया। जिया जी भिखारी समझे हैं क्या? रखिए अपना पैसा, अपनी बहन को चोली खरीद के दे दीजिएगा।